ये आ गई हैं, बहुत ही अच्छी डील लगाने लगा हूँ। एनर्जी सेविंग डिश हीटर है जी। बाजार में आपने ये लोकल हीटर तो बहुत सारे देखे होंगे जिनकी हीट बहुत ही कम है और बिजली का खर्चा बहुत ही ज्यादा है। बहुत सारे लोग परेशान हो रहे हैं। ये अब आ गया जी, चाइना का हीटर है, एनर्जी सेविंग है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ है, एलिमेंट बहुत अच्छा है, जल्दी खराब नहीं होता। 400 वाट और 800 वाट पे चलता है, बहुत ही अच्छा है। हीट बहुत ही ज्यादा है, यानी कि लोकल जो है बाजार में चल रहे हैं, ये 2 हीटर चल रहे हो और ये 1 हीटर चल रहा हो तो ये मुकाबला करेगा। इंतहाई मुनासिब कीमत में हासिल करने के लिए फौरी तौर पर विजिट करें उमर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सोलर सिस्टम, रीगल चौक, शेखुपुरा। कोई भी हीटर खरीदने से पहले एक दफा विजिट जरूर करें। शुक्रिया।